गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। वैसे गुड आफ्टरनून हो रही है, 12 से ऊपर हुआ टाइम। अभी उठा हूँ मैं, अभी जस्ट अभी 11:30-12 के बीच में उठा था मैं अभी। तो अभी जाना है, आज बाइक का वाइजर चेंज करवा के लाना है। फिलहाल अब मैं यहाँ पे दोस्त को लेने आ चुका हूँ। मैं अभी डिस्प्ले ब्लैक रखूँगा, सिर्फ मेरी आवाज़ आएगी क्योंकि मेरा फेस रिवील हो रहा है इसमें मीटर में और टंकी पे। यहाँ से पिक करके पहले तो जाएगा इसमें पेट्रोल डलवाने, ठीक है। देख सकते हो कितना, इसमें पेट्रोल डलवा के फिर चले गए हम इस सर्विस सेंटर पे। वहाँ से ये चेंज करवाएगा इसका। मैं पहले जब ओरिजिनल था ना, तो वो मेरे को यहाँ से स्क्रैच लग गए थे उस पर, जैसे ये लगे हुए हैं ना अभी भी, वैसे ना स्क्रैच लग गए थे इस इतना में। तो मेरे को अच्छा लग रहा, तो मैंने फिर ओरिजिनल करवाना था, तो मतलब बाहर से करवाया था। तो कंपनी में दिखाया है, कहते मतलब क्वालिटी तो सही है लेकिन वो नहीं है, देख सकते हैं। मतलब यहाँ स्पेस भी है, एकदम फिट बैठता है। तो वाला लगवाना है। बाकी 2-3 दिन में ये सिलेंसर चेंज होएगा और ये मोटे टायर लगेगा इसमें। तो फिलहाल मैंने अपने दोस्त को बिठा लिया है वहाँ से। अब यहाँ पे जगह का नाम क्या है इसका, पटेल पार्क, हाँ मिलिट्री एरिया में समय हम यहाँ से हमें जाना है अब हीरो का वो क्या बोलते हैं शोरूम की, हाँ सर्विस सेंटर, ठीक है। हीरो के सर्विस सेंटर में जाके आएंगे। तो अभी इतना ही है। फिलहाल अभी हम आ चुके हैं पेट्रोल डलवाने के लिए। डीजल है क्या? डीजल है, पेट्रोल भी होगा यहाँ पूरी तरह। अरे वहाँ डल रहे हैं पागल है, जब से वहाँ खड़े हैं। पेट्रोल यहीं से डलेगा भाई, पेट्रोल यहाँ से डलेगा। हाँ वो पागल ही है सच में। फिलहाल अभी यहाँ पे आ चुके हैं, यहाँ जब लेफ्ट लेना है। जब पहली बार आए थे ना हम यहाँ, तो पता नहीं था हमें, तो वहाँ पहले आगे चले गए थे। वो शोरूम है, यहाँ पे है तो ये रहा शोरूम। देखो गाइस, तो फिलहाल यहाँ पे बाइक खड़ी कर दी। ये सर्विस सेंटर है, यहाँ पे अब इसका वाइजर चेंज होएगा। इन्होंने वाइजर के बाद बताऊँगा कितने लिए, जब ऐड करूँगा ना तब बताऊँगा वाइजर के कितने रुपये लिए। हेलो, तो फिलहाल यहाँ से मतलब वहाँ से वाइजर चेंज करवा के आगे, ये रहा वाइजर पुराने वाला, ठीक है। तो अभी ड्राइव कर रहा हूँ, ठीक है। बाय बाय। तो अभी दोस्त को छोड़ा हो बाय। तो फिलहाल मैं अपने अभी घर पे आया था, वाइजर चेंज करवा के। अब कुछ पे लैमिनेशन भी करवानी है, ठीक है। और ना फिर नाश्ता तो बचता है पता है। और एक स्प्रे लेके आनी है, मेरे से गिर गई थी और मतलब कुत्ते की वजह से, कुत्ता पीछे पड़ गया था मेरे, ठीक है। तो गिर गई थी मेरे से साइड में। तो साइड में जो होता है ना वो लैग गार्ड होता है, उस पर ना स्क्रैच लगा हुआ है ब्लैक कलर का। तो ये मैट, तो उस पर स्प्रे मार दूँगा, फिर किसी को कुछ पता नहीं चलेगा ये। तो फिलहाल अभी यहाँ पे दोस्त के घर आ चुके थे, मतलब ये और मैं आए इसके पास। वॉशिंग करानी है, तो यहाँ पे अभी वॉशिंग कर रही है, देख सकते हो। अभी आया हम यहाँ पे, तो इससे कुछ एडवाइस भी लेनी थी, तो ले हमारे काम की नहीं है वो एडवाइस। भिखारी बंद करिए उधर से पाइप, भिखारी कोई भिखारी हो चुको। ये नहीं जाना चाहिए, बता रहा हूँ हैं, ये नहीं जाना चाहिए भिखारी। तू भिखारी यार हट जा। तो अभी हम ट्यूशन के लिए चलते हैं। ये बंदा गुस्सा हो रहा है बेचारे। तो फिलहाल अभी हम यहाँ पे स्टैंड है, यहाँ अभी ट्यूशन जा रहे हैं रास्ते में। टाइम लैप मतलब कमेंट करके बता देना जो स्पीड करता हूँ मैं वीडियो, वो पसंद है या फिर नहीं है।
उसके हिसाब से करूँगा मैं, ठीक है। तो अभी पेट्रोल इतना सही है। अभी ये दोस्त है वो पेट्रोल डलवा रहा है अपनी बुलेट में। तो यहाँ से चलते हैं, ठीक है। और ट्यूशन पे जाके मिलेंगे डायरेक्ट, ठीक है। तो फिलहाल मैं ट्यूशन तो पहुँच चुका हूँ, ठीक है। फाइनली होमवर्क मिलता है, ठीक है। घर से लेके आना, अभी ज़्यादा बोल नहीं रहा है, घर में सुन लिया हमारे। अब हम यहाँ से चलते हैं, ट्यूशन से हो चुकी है छुट्टी। अभी इसके बाद देखते हैं कहाँ चलते हैं। ये रही हमारी बाइक, ठीक है। चलते हैं इसमें, और अभी से अगर देखते हैं कहीं अगर जाने का प्लान बनता है तो चलते हैं। बाय। तो फिलहाल अभी उसके बाद हम यहाँ पे आए थे इसके साथ, ठीक है। इसमें जगह था। अभी टाइम क्या है? 8-4 हो रहे हैं। उधर 8-5 हो रहे हैं, 4 हो रहे हैं, तो अभी 8-5 हो रहे हैं। देख सकते हो। ये बोलने से जस्ट पहले ना 8-4 हो रहे थे, ठीक है। तो खड़ी अपनी बाइक। तो फिलहाल अभी मैं घर पे आ चुका हूँ। मतलब बाइक भी खड़ा के बाद आज याद है, ठीक है, कि व्लॉग भी होता है कुछ। तो आने के बाद हाँ, और ये फ़ोटोशूट भी करवाई थी। अभी डीडी गए थे ना, तो वहाँ से फ़ोटोशूट भी करवाई थी आते हुए। वरना प्रिंसिपल भी लेके जाती मैं, कुछ भी नहीं कंप्लीट मेरा। अभी समेट के यहाँ पे बेड बुड सेट करके यहाँ बैठूँगा। और ये फ़ोन का नहीं कवर लिया, ये नीचे किसने करी है, ये कहीं ऊपर, ठीक है। बेस्ट एंगल। उसके बाद यार ये बहुत पसंद है मेरे को, इसलिए ये लेके आया अब, ठीक है। तो अब यहाँ बैठूँगा मैं और व्लॉग एडिट करूँगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई व्लॉग। गुड नाइट, कैप, थैंक यू।